T20 विश्व कप में विजय आगाज के साथ आयरलैंड को बुरी तरीके से रौंदा। हार्दिक और रोहित शर्मा चाहे रहे, भारतीय बॉलरों का शानदार प्रदर्शन देखने को मिला। इस मैच के अंदर रोहित शर्मा की अगुवाई वाली भारतीय टीम ने T20 वर्ल्ड कप 2024 में आयरलैंड को बुरी तरीके से रौंदा है। रोहित शर्मा ने अर्धशतक ठोका, वही हार्दिक पांड्या ने 3 विकेट चटकाए। टीम इंडिया ने T20 विश्व कप 2024 में विजय आगाज किया है। भारत ने बुधवार को आयरलैंड को 8 विकेट से रौंदा है। आयरलैंड ने न्यूयॉर्क के नासाउ स्टेडियम में 97 रन का लक्ष्य रखा था, जिसे भारत ने 12.2 ओवर में 2 विकेट गंवाकर आसानी से हासिल कर लिया। कप्तान रोहित शर्मा ने अर्धशतक जमाया। उन्होंने 37 गेंदों में 4 चौके और 3 छक्कों की मदद से 52 रनों की बेहतरीन पारी खेलकर रिटायर हट हुए। विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत ने 26 गेंद में नाबाद 36 रन बनाए। उन्होंने 3 चौके और 2 छक्के ठोके। पंत ने विजयी छक्का लगाया। सूर्य कुमार यादव ने 2 और विराट कोहली ने 1 रन बनाया। इससे पहले आयरलैंड की टीम 16 ओवर में 96 रन पर ढेर हो गई। भारतीय गेंदबाजों ने कमाल का प्रदर्शन किया है। भारत के लिए हार्दिक पांड्या ने सबसे ज्यादा 3 विकेट चटकाए। अर्शदीप सिंह और जसप्रीत बुमराह को 2-2 विकेट मिले। मोहम्मद सिराज और अक्षर पटेल ने 1-1 शिकार किया। आयरलैंड के लिए सर्वाधिक रन गैरेथ डेलानी ने बनाए। उन्होंने 14 गेंद में 26 रन बनाए, उनमें 2 चौके और 2 छक्के शामिल है। आयरलैंड ने खराब आगाज किया और टीम उबर नहीं पाई। सलामी बल्लेबाज एंड्रू बालबंडी ने 5 और कप्तान पॉल स्टनिंग ने 2 रन बनाए। जॉर्ज डार्कर ने 3, वहीं जोशुआ के बल्ले से 13 गेंदों में 14 रन निकले। उन्होंने 2 चौके ठोके। डेलानी आखिरी प्लेयर के रूप में पेवेलियन लौटे।